नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मनीष शर्मा, होम्योपैथिक फिजिशियन। सर्वप्रथम मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर इन दिनों सर्दी खांसी जुकाम आपको हो जाता है तो उसमें हम सबसे पहले घरेलू उपचार कर सकते हैं, जिसमें हम पानी को गर्म करके और उसमें तुलसी के पत्ते उबाल कर उस पानी को थोड़ा चिप्स करके पिएं, घूंट घूंट करके पिएं, तो उससे हमारे जुकाम में राहत मिलती है। साथ ही अदरक से भरी काली मिर्च, इलायची से भरी उबली हुई चाय का इस्तेमाल करें और हमारे घर में उपस्थित या बाहर से काढ़ा मिल जाता है तो काढ़े का इस्तेमाल करके हम इसको रोग को दूर कर सकते हैं। फिर भी अगर 4-5 दिन में ये समस्या आपकी दूर नहीं होती है तो आप किसी अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर लें एवं उनसे परामर्श लें। धन्यवाद।